पल्ला के पास गणपति कॉलोनी में स्थित ये प्लांट अवैध रूप से यहाँ बना है और आसपास की कई कॉलोनियों के लाखों लोग इस प्लांट से परेशान हैं। स्थानीय लोगों ने बताया कि वो अपने घर की छत पर अगर कपड़े धोकर डालते हैं तो कपड़े काले हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ दिन भर धूल उड़ती रहती है। धूल के चलते उनके बच्चे बीमार हो रहे हैं, तो वहीं बुजुर्गों को भी अस्थमा जैसी बीमारी लग रही है। इस प्लांट की शिकायत लोगों ने कई बार संबंधित अधिकारियों से भी की, मगर कोई कार्यवाही नहीं हुई। कॉलोनी के बीचों बीच बना ये मिक्सर प्लांट लोगों के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। ये रोडी मिक्सर प्लांट है। कितनी बड़ी दिक्कतें आती हैं आपको? सांस लेने में बड़ी दिक्कत है। दिक्कत अंकल दोनों से। हाँ, फिर बच्चे जाते हैं इधर उधर, धूल मिट्टी उड़ रही, कपड़े हैं वो खराब होता है, छत बस काला हो जाता है, रोज खाना बिल्कुल खराब हो जाता है। शिकायत वगैरह की हो और कौन सी कॉलोनी है? विंडो में डाला, कोई नहीं सुनता। धमकी मिलती है, धमकी मिलती उल्टी कि आपको यहाँ से भगा देंगे। कौन की फैक्ट्री है, किसकी फैक्ट्री है ये श्री राम रोडी मिक्सर प्लांट है। सीएम विंडो में 1 महीना पहले डाला था, कोई सुनवाई नहीं। यहाँ आके चला गया इंस्पेक्टर। कौन सी कॉलोनी? अर्जुन शर्मा है। काफी किस चीज का प्लांट है ये मिक्सचर प्लांट है आरएमसी का। कौन सा जो ये स्लैब डलती है ना, बिल्डिंगें बनती हैं, हाई राइज लो राइज और रोड, इन सब में काम आता है। इसी का प्लांट है, तो पॉल्यूशन होता है। शिकायत वगैरह की हो ये? हाँ, शिकायत एक बार की थी, उसमें कोई एक्शन नहीं हुआ। उन्होंने बोला था वैसे। कौन सी कॉलोनी है ये? गणपति कॉलोनी, पल्ला फेस 1। पिन कोड कितने पब्लिक। वहीं शिकायतकर्ता वकील पराशर ने कहा कि इस प्लांट में सीमेंट, बजरी, रेत की मिक्सिंग होती है। हवा के कारण लोगों के घरों पर कई इंच तक धूल जम जाती है। उन्होंने कहा कि इसकी शिकायत मैंने मुख्य सचिव हरियाणा, पर्यावरण विभाग, नगर निगम फरीदाबाद से भी की थी और उन्हें बताया था कि ये प्लांट कई कॉलोनियों के लोगों को बीमार कर रहा है। प्रदूषण तो सही है और पब्लिक कितनी परेशान होती होगी, आप ये देखिए। आपने इसकी आवाज़ उठाई है, कहाँ पे डालेंगे? मैंने इसकी आवाज़ सीएम विंडो तक उठाई थी। इसमें वैसे ऑलरेडी ऑर्डर हो चुके हैं। सीपी साहब ने सीपी सेंट्रल को मार्क किया इसके खिलाफ एक्शन लेने के लिए और मुझे पूरी उम्मीद है कि इसके खिलाफ एक्शन होगा। बहरहाल अब देखना ये होगा कि विभागीय जांच में क्या सामने आता है, लेकिन इस तरह लोगों की सेहत के साथ साथ पर्यावरण को भी नुकसान पहुंच रहा है। अब देखना ये होगा कि प्रशासन इस पर क्या कदम उठाता है। पंजाब केसरी टीवी चंडीगढ़ के लिए फरीदाबाद से सुधीर शर्मा की रिपोर्ट।